वात दोष से हमें गले की खराश अधिक होती है, सूखी खांसी होती है। अगर कफ बढ़ जाता है तो हमें बलगम ज़्यादा निकलता है, शरीर में छाती में भारीपन ज़्यादा लगता है। पित्त दोष की अगर अधिकता होती है तो जलन ज़्यादा रहती है, बुखार आता है, प्यास अधिक रहती है। ये समस्याएं हमें देखने को मिलती है। मतलब जब भी किसी को खांसी होती है तो ये डिपेंड करता है कि उसमें किस दोष का संतुलन बिगड़ा है, और उस हिसाब से ही वैद्य आपको दवाई देता है, आपकी चिकित्सा करता है। ऐसे में